हेलो गाइस, ये एक मेरे क्लाइंट ने बर्थडे गिफ्ट बनवाया था अपने बच्चे के लिए। और इसमें क्या हम टॉप कोटिंग करने जा रहे हैं। टॉप कोटिंग करने से पहले रेजिन इधर उधर फैलकर आपके प्रोडक्ट को ख़राब ना करें। उसमें आप महंगे लेटेक्स की जगह आप एक हैक यूज़ कर सकते हो, फेविकोल को क्या है, इसके चारों तरफ आप लगा लीजिए आराम से इसके कॉर्नर्स पे। उसके बाद आप रेजिन पोर करोगे तो आपका जो प्रोडक्ट है वो फ्लोलेस बनेगा और कोई भी डिप इधर से